एक चिड़िया के दो प्यारे प्यारे नन्हे बच्चे थे। एक दिन एक शिकारी आया और उन्हें ले गया। बेचारी चिड़िया अपने घोंसले के पास बैठकर रोती और उन्हें याद करती रहती। हर सुबह वह आसमान की तरफ देखती, इस उम्मीद में कि उसके बच्चे लौट आएंगे। उसने हर पेड़ पर ढूंढा, लेकिन बच्चे कहीं नजर नहीं आए। फिर भी चिड़िया ने उम्मीद नहीं छोड़ा, उसे पूरा भरोसा था कि एक दिन उसके बच्चे लौट आएंगे।